अस्सलाम वालेकुम जी। तो उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे खांसी के लिए टोटका। तो आपने वीडियो को बिल्कुल भी नहीं स्किप करना। तो इसके लिए हमें चाहिए शहद और अदरक। तो शहद आपका असली होना चाहिए, ये शर्त है। अदरक को हमने कूट के उसका पानी निकाल लिया है। मैंने बिल्कुल थोड़ा सा निकाला है क्योंकि मेरे बच्चे छोटे हैं, तो उनके लिए ये भी बहुत है। अब वैसे आप आधा चमचा लें तो बेहतर होगा। अदरक के पानी में अब हम हनी को मिक्स करेंगे। शहद आपका असली होना चाहिए, अगर असली ना हुआ तो कोई रिज़ल्ट नहीं आपको मिलेगा। आधा चमचा शहद और आधा चमचा अदरक का पानी लेके दोनों को मिक्स कर लेना है आप लोगों ने। अगर खांसी, नज़ला और सीना जाम है तो इसके लिए बहुत ही मुफीद टोटका है ये। शहद में तो अल्लाह पाक ने भी शिफा रखी है। तो हम बच्चों को देते हैं, अब इनका रिएक्शन चेक करें आप बस। अरमिश का कुछ अच्छा रिएक्शन नहीं आया था। अरमिश वैसे भी इन चीज़ों से ज़रा दूर ही भागती है, तो ये आप इसका रिएक्शन चेक करें बस। और खाने से मना कर दिया है। अरमिश के बाद है ईमान की बारी। जब मैंने ईमान से पूछा तो ईमान कैसा टेस्ट है, तो ईमान का रिएक्शन कुछ आप देख सकते हैं, कुछ अच्छा नहीं आया, पर फिर भी गुजारे लायक था रिएक्शन ईमान का। तो ईमान के बाद है अभी मिनसा की बारी। मिनसा को बस चम्मच चाहिए हाथ में, चम्मच में कुछ भी हो, उसे कोई लेना देना नहीं है। तो ये मिनसा को हमने खिलाया और इसका कोई रिएक्शन भी नहीं आया बिल्कुल। छोटे बच्चों के लिए वैसे भी हनी मुफीद होता है। मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक और शेयर भी।